Are you glad to be in the house of the Lord? Are you glad to be in the house of the Lord? आप खुश हैं यहाँ परमेश्वर के भवन में आने के लिए? The Bible says that in His presence there's fullness of joy. परमेश्वर का वचन कहता है कि उसकी उपस्थिति में हमारा आनंद पूरा होता है. And the Bible says that before we even pray, He answers. और परमेश्वर का वचन ये भी कहता है कि आप प्रार्थना करने के पहले ही हमारे प्रार्थनाओं का वो जवाब देता है. This is the God we serve. ये परमेश्वर की हम सेवा करते हैं. Wherever we are, if you could just stand just for a few more moments. आप कुछ क्षणों के लिए खड़े हो जाइए. And let's start in prayer. Let's prepare our hearts for the word. और हम प्रार्थना करेंगे कि हमारे वचन सुनने के लिए हम हमारे मनों की तैयारी करेंगे, दिलों की तैयारी करेंगे और प्रार्थना करें. आंखें बंद करके आप प्रार्थना शुरू कर दीजिए. Let's get in a mode of prayer. Thank you, Lord. The Bible says He sent His word and He healed their disease. परमेश्वर का वचन कहता है कि उसने अपना शब्द बोला और बीमारों को चंगाई दी. That tells us something. ये कुछ बताता है. That when we know how to receive the word, we can receive our healing. तो ये ऐसे बताता है कि जैसे हमको वचन स्वीकारना हमको यदि पता चलता है तो हमारा हमारी चंगाई भी हम स्वीकार करते हैं. When we understand that the word is sent to us, यदि हम समझते हैं कि ये वचन हमारे पास भेजा गया है, and we see what God is speaking to us in the now, और परमेश्वर यदि हम समझते हैं कि परमेश्वर आज हमें अभी हमसे क्या बात कर रहा है, there is a dimension of healing that's opened for us. तो ये एक चंगाई का एक क्षेत्र हमारे लिए खुला होता है. Because the word of God brings an activation to the power of God. तो परमेश्वर का वचन परमेश्वर का जो सामर्थ्य है उसको उसको हमारी जिंदगी में लाता है. The Bible says you are in error because you do not know the scriptures nor the power of God. आपको वचन ऐसा कहता है कि आपको ये पता नहीं है कि वचनों में कितना सामर्थ्य है. The scriptures and the power of God, they go hand to hand. परमेश्वर का वचन और सामर्थ्य एक साथ चलते हैं. So as we start, let's get in a mode of prayer. Thank you, Jesus. Mazatala baradala bahashata. Zagada bareto salabrahanto soto rababaye kishere. Angels of God are here. The angels of God are here. परमेश्वर के दूत यहाँ पे मौजूद हैं. हम अपनी आँखों को बंद करके प्रार्थना में लगे रहेंगे. बोलो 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 The glory of God is here. Rabaze tekere de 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 alabaza tarra da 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 da. Mandere de de abaza tarra ba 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 ba. Sabare de kere de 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 alabaso torra ba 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 ya. Le barada la basaka tarra ba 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 ya. Eritele maso torra ba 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 ba. Rekete riata la bahaso. Veriata la bahaso torra ba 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 ba. Le bere de kere de ba ba ha. Father, encounter your people tonight. Jata parada la basoto. आप अपने लोगों के साथ अपनी मुलाकात कीजिए. Tere de basata ba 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 ba. Jege de rebasoto. Rekete le brosho. Thank you, Lord. There's spiritual healing taking place in people's lives. यहाँ पे चंगाई का आत्मा काम कर रहा है. Those who need healing emotionally, mentally, that's happening even now. जिन लोगों को भावनिक रीति से शारीरिक रीति से चंगाई चाहिए वो अभी हो रही है. In Jesus name, every spirit, every spirit that's holding people's minds, we break you in Jesus name.
जो भी दुरात्मा लोगों के दिलों दिमागों को पकड़ के रखे हैं उनको हम यीशु के नाम से तोड़ देते हैं। In 3 seconds, I'm sensing. 3 seconds में. We're all gonna shout Jesus, and when we do, the power of God is about to hit people. हम 3 seconds में जोर से पुकारेंगे यीशु और परमेश्वर का सामर्थ्य लोगों को चंगाई देगा। That name is above every other name. परमेश्वर प्रभु यीशु का नाम सभी नामों से ऊंचा नाम है। Your sickness has a name. Your sickness has a name. आपके बीमारी को कुछ नाम है। Your problem has a name. आपकी समस्याओं को कुछ नाम है। But that name has to bow at the name of Jesus. लेकिन जो भी समस्या है उससे ही भी बड़ा नाम यीशु का नाम है। 3, 2, 1, Jesus! The power of God. Last prayer point before we get into the scriptures. जो हमारा आखिरी प्रार्थना का विषय है. The scriptures say in the book of Joshua, chapter 24. यहोशू की किताब उसका 24वीं आयत में बाइबल कहती है. It says, "Me and my house we shall serve the Lord." मैं और मेरा घराना परमेश्वर की सेवा करूँगा. If you're waiting for someone in your family to come to know the Lord. यदि आपके परिवार में आप जो लोगों को आप परमेश्वर के पास बुला सकते हो। Or there's someone who you think is not serious enough to serve God right now. जो यहाँ पे नहीं है वो भी आज परमेश्वर की सेवा करेंगे। We're gonna pray that the bondage over people's minds and eyes, spiritual eyes, would be broken. जो भी लोगों के दिमागों में और आँखों में बंधन है वो सब टूट जाएंगे यीशु के नाम से। And we're gonna send God's angels to help. परमेश्वर के दूतों को हम मदद के लिए भेजेंगे। And Jesus will receive all the glory. और प्रभु यीशु को सारी महिमा मिलेगी। Let's pray. प्रार्थना करें। Father, in the name of Jesus. यीशु के नाम से। May bondages broke over people. May burdens be broken. सभी जो बोझ है सब निकल जाए यीशु के नाम से। Jesus name. यीशु के नाम से। Leproso. Declare over yourself, me and my house, we shall serve the Lord. आप खुद के ऊपर और अपने परिवार के ऊपर आप declare करिए, जाहिर करिए कि हम परमेश्वर की सेवा करेंगे। Me and my house, we shall serve the Lord. Declare it. मैं और मेरा घराना परमेश्वर की सेवा करेंगे। मैं और मेरा परिवार परमेश्वर की सेवा करेंगे। Pray that God's power will touch the unsaved people in your family. आपके परिवार में जो भी जो बचाए हुए लोग नहीं है उनको परमेश्वर बचाए ऐसे आप प्रार्थना करें। In Jesus' mighty name, thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Praise God. Amen. Well, praise God. Thank you, Lord. Well, you may take your seats. Jesus is amazing. Thank you, Lord. So today I want to talk on the God of names. मैं आज बताना चाहता हूँ कि परमेश्वर के नामों के बारे में. He's the God of names. ये जो परमेश्वर उसको नाम है और एक नाम नहीं बहुत सारे नाम हैं. And God puts importance on names. और परमेश्वर नामों को बहुत महत्व देता है. That's why in the scriptures you see many times we refer to him as Jehovah Rapha.
तो इसीलिए वचनों में ऐसे लिखा है कि यहोवा रोफे, which means God our healer, जो हमारा चंगाई देने वाला परमेश्वर. When we find a new revelation of his name, we find a new revelation of his identity. जब हम उसका नाम का जब हमको प्रकाशन होता है तो उसकी जो पहचान है उसकी भी हमें हम उसको जानते हैं. And there's no way we can know that God is our healer. और हम हमको पता नहीं चलेगा कि परमेश्वर हमारी चंगाई करने वाला परमेश्वर. Until we have experienced healing or someone around us has experienced healing. जब तक हम खुद या हमारे आजू-बाजू के लोग चंगाई महसूस नहीं करते हैं, अनुभव नहीं करते, तब तक हम पता नहीं चलेगा वो चंगाई करने वाला परमेश्वर. What's happening? We are experiencing that reality of his name. तो हम आज अनुभव कर रहे हैं कि हम उसके उसका नाम जान रहे हैं. But under the new, in this new covenant, ये नए करार में, the Bible says there is a name above every name. तो परमेश्वर कहता है कि एक नाम है सभी नामों से ऊंचा नाम है. In that name is healing. और उस नाम में चंगाई है. In that name is restoration. उसके नाम में restoration है. In that name is deliverance. उसमें छुटकारा है. That in that name is victory. उसमें जय है. I sense prophetically, it's like some of you have been wanting to step into victory. तो मैं ऐसे भविष्यवाणी करता हूँ कि जिन लोगों को जय में चलना है, you might feel like fear or the fear of what people will think is holding you back. तो आपको शायद ऐसे लग रहा है कि एक डर है कि लोग क्या कहेंगे, वो इसके लिए आप वो जय में नहीं जा पा रहे हैं, विजय नहीं पा रहे हैं. We just pray, we break that over people in Jesus' name. हम प्रार्थना करते हैं, हम तोड़ देते हैं यीशु के नाम से. That you are known, that you are loved by God. आप परमेश्वर आपसे बहुत प्यार करता है. Your beloved son and daughter. आप परमेश्वर के बहुत चहेते ऐसे बेटे और बेटियां हैं. And there's victory in the realm of faith. और जब विश्वास के साथ आपको विजय मिलनी है. You know, faith is the realm of infinite possibilities. जो विश्वास है, विश्वास के साथ आप कुछ भी करते हो तो जो भी असंभव है वो हो सकता है. Because with faith we can encounter God. क्योंकि विश्वास के साथ हम परमेश्वर से मुलाकात भी कर सकते हैं. And he can make a way where there seems to be no way. और वो हमारे लिए मार्ग खुला करता है जहाँ पे मार्ग नहीं दिख रहा है. You know, we were singing Waymaker, Miracle Worker. हम गाना गा रहे हैं Waymaker, वो मार्ग दिखाता है, चलाता है. Do we believe it? क्या आप विश्वास करते हो? That he can make a way. क्या आप विश्वास करते हो कि वो मार्ग निकालने वाला परमेश्वर है? The Bible says, without faith, it's impossible to please God. Hebrews chapter 11. परमेश्वर का वचन कहता है इब्री की किताब 11वें अध्याय में कि विश्वास के बिना उसको उसको खुश करना असंभव है. You see, sometimes we might cry all we want. तो कभी-कभी हमें लगता है कि हम रोए. But you want to know the easiest way to get God to God's attention? लेकिन आपको पता है कि क्या परमेश्वर परमेश्वर को क्या आकर्षित करता है? It's faith. सिर्फ विश्वास. Bible says, without faith, it's impossible to please God. Right? Bible कहती है कि विश्वास के बिना आप परमेश्वर को खुश नहीं कर पाते हो. Without faith, it is impossible to please Him. For you come, for the one who comes to God must believe that He is, that He exists, and that He is a reward of those who diligently seek Him. तो परमेश्वर का जो वचन है इब्रियों की किताब में 11वीं अध्याय 6वें वचन में कि विश्वास के बिना परमेश्वर को हम खुश नहीं कर सकते हैं, और जो भी उसके पास आता है तो वो और उस पे विश्वास रखता है कि वो है, परमेश्वर है, तो वो उसको रिवॉर्ड देता है. So I want us to look at why we call God the God of Abraham, Isaac and Jacob. मैं आपको बताना चाहता हूँ कि परमेश्वर को क्यों कहा जाता है कि वो अब्राहम, इसहाक और याकूब का परमेश्वर है. And what is the significance of that? क्या महत्व है उसमें? Because I want you guys to know that names are prophetic. मैं आपको बताना चाहता हूँ कि नामों में एक प्रकाशन होता है और भविष्यवाणी होती है. This is why when we look at Matthew chapter 1 verse 21. मत्ती की किताब उसका पहला अध्याय और 21 आयत में पढ़ना चाहता हूँ. We see what the angel Gabriel tells Mary.
जो गब्रियल दूत था उसने मरियम को क्या बताया था। Matthew 1:21. Yes. It says, this is what the angel says. She will bring us forth a son and you will call his name Jesus. वह पुत्र जनेगी और उसका नाम यीशु रखना क्योंकि वह अपने लोगों का उनके पापों से उद्धार करेगा। Yeah, for you will save his people from their sins. That's what the name Jesus means. यही उसका अर्थ है, यीशु का, यीशु नाम का अर्थ यही है कि वो अपने लोगों को अपने पापों से उद्धार करेगा। He is the God who saves. वो परमेश्वर है जो उद्धार करने वाला परमेश्वर है। You see, your name is linked to your destiny. जो आपका नाम है वो आपका भविष्य बताता है। This is why when we look at Genesis chapter 17, उत्पत्ति की किताब 17वीं आयत में अध्याय में हम देखते हैं। If we could read from verse 1 to 8. उत्पत्ति की किताब उसका 17वां अध्याय और 1 से 8 आयत में पढ़ती हूँ। जब अब्राम 99 वर्ष का हो गया तब यहोवा ने उसको दर्शन देकर कहा, मैं सर्वशक्तिमान ईश्वर हूँ, मेरी उपस्थिति में चल और सिद्ध होता जा, मैं तेरे साथ वाचा बांधूंगा और तेरे वंश को अत्यंत ही बढ़ाऊंगा। तब अब्राहम मुंह के बल गिरा और परमेश्वर उससे यो बातें करता गया, देख मेरी वाचा तेरे साथ बंधी रहेगी, इसीलिए तू जातियों के समूह का मूल पिता हो जाएगा, इसीलिए अब से तेरा नाम अब्राम न रहेगा परंतु तेरा नाम अब्राहम होगा, क्योंकि मैंने तुझे जातियों के समूह का मूल पिता ठहरा दिया है। मैं तुझे अत्यंत फलवंत करूँगा और तुझको जाति जाति का मूल बना दूंगा और तेरे वंश में राजा उत्पन्न होंगे, और मैं तेरे साथ और तेरे पश्चात पीढ़ी पीढ़ी तक तेरे वंश के साथ भी इस आशय की युग युग की वाचा बांधता हूँ कि मैं तेरा और तेरे पश्चात तेरे वंश का भी परमेश्वर रहूँगा, और मैं तुझको और तेरे पश्चात तेरे वंश को भी यह सारा कनान देश जिसमें तू परदेशी होकर रहता है इस रीति दूंगा कि वह युग युग उनकी नीच भूमि रहेगी और वे उनका मैं उनका परमेश्वर रहूंगा। आमेन। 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 So, if we could go to verse 5. हम वचन 5 में जाते हैं। First, let's go to verse 4. चौथी आयत पहले देखेंगे। So it says, as for me, behold, my covenant is with you, and you. This is God speaking to Abraham. तो परमेश्वर अब्राहम से बोल रहा है कि मेरी वाचा तेरे साथ बंधी रहेगी। As for me, behold, my covenant is with you, and you shall be a father of many nations. और आप जातियों के समूह का मूल पिता कहे जाओगे। Next verse. No longer will your name be called Abraham. आपका नाम अब से अब्राम न रहेगा। But it will be called Abraham. परंतु तेरा नाम अब्राहम होगा। What is the reason for the change of his name? ये जो बदलाव है इसका कारण क्या है? It says, for I have made you a father of many nations. क्योंकि उसने कहा है कि मैंने जातियों का समूह का मूल पिता तुझे ठहरा दिया है। See, God changes name because God changes destiny. परमेश्वर ने उसका नाम बदल दिया क्योंकि परमेश्वर ने उसका जीने का कारण ही बदल दिया। And what is name? Your name signifies your destiny. आपका जो नाम है उसमें आपके जीने का कारण होता है, भविष्य होता है। There is a name in the realm of the spirit that God has for each and every single one of us. हर व्यक्ति के नाम में एक महत्व होता है, आत्मिक एक क्षेत्र में एक उसका महत्व होता है। This is why when we read the Bible sometimes. जब हम बाइबल पढ़ते हैं, it's like certain characters they almost align with the way with our lives. तो कुछ जो उनका स्वभाव जो होता है बाइबल के लोगों का वो हमारे साथ मिलता जुलता होता है। And because God is trying to speak to us about our destiny. और इसीलिए उससे एक्चुअली उस हम परमेश्वर हमसे बात करना चाहता है हमारी भविष्य के बारे में। Understand, Abraham means high father. तो जो अब्राहम का नाम अब्राहम का
जो अर्थ था वो एक बड़ा पिता But Abraham means father of multitudes or a father of nations. तो लेकिन अब्राहम का नाम मतलब क्या होता है कि बहुत सारे लोगों का जातियों का बहुत सारे देशों का एक मूल पिता So what God is showing through the change of names is the change of destiny. तो हमें परमेश्वर यहाँ पे क्या दिखा रहा है कि जब नाम बदल जाता है तो पर हमारा जो भविष्य है हमारा जो जीने का कारण है वो बदल जाता है This is why people do not say the God of Abraham, Isaac and Jacob. No, we say the God of Abraham, Isaac and Jacob. लोग ऐसा नहीं कहते हैं कि अब्राहम आइज़क इसहाक और याकूब ऐसा नहीं कहते हैं लोग ऐसे कहते हैं अब्राहम इसहाक और याकूब So when we sing that song Abraham ka Prabhu. जब हम वो गाना गाते हैं अब्राहम का प्रभु What we're saying is we're prophetically releasing that God is a changer of destinies. तो आप ऐसे भविष्य करके बोलते हैं और गाते हैं कि परमेश्वर वो हमारा भविष्य बदलने वाला परमेश्वर है. Some of us think we're just singing a song, but what we're doing is we're releasing the anointing in the atmosphere to change lives. हम कभी कभी जस्ट गाना है इसलिए गाते हैं लेकिन हम एक आत्मिक क्षेत्र में हम ऐसा एक बोलते हैं डिक्लेयर करते हैं जाहिर करते हैं कि जो परमेश्वर है वो भविष्य बदलने वाला परमेश्वर है इट्स द होली स्पिरिट हु बिगिंस टू वर्क विद द वर्ड्स ऑफ आवर सॉन्ग एंड चेंज लाइव्स तो जो पवित्र आत्मा है जो हम गाना गाते हैं उसके साथ काम करके हमारी जिंदगी को बदलता है The Bible says it like this, our righteousness speaks. परमेश्वर का वचन कहता है कि धार्मिकता बोलती है. So when we are made righteous by the blood of Jesus, we can speak and we can declare things. जब परमेश्वर के लहू से हम धर्मी बने जाते हैं तो हम अधिकार से शब्द बोल सकते हैं. Because the power of life and death is in the tongue. हमारे जीवा में एक मृत्यु और जीवन की ताकत है But we don't just speak anyhow. We don't just speak like just randomly, no. हम ऐसा ही just बोलना है ऐसे बोलना नहीं हमें No, we must speak by faith. हमें विश्वास के साथ बोलना है We speak according to what the scriptures say. जो भी वचन में लिखा है उसके अनुसार हमें बोलना है Anytime we try to speak against the word of God, we're getting into error. तो जब हम परमेश्वर के वचन के विरुद्ध जब बोलते हैं तो हम गलतियां करते हैं Because this is supposed to be our guide. क्योंकि ये हमारे लिए एक मार्गदर्शन होता है The Holy Spirit guides us through the scriptures. पवित्र आत्मा वचनों के द्वारा हमें मार्गदर्शन करती है This is our foundation, basically. यही हमारा एक नींव है पाया है So we call God the God of Abraham. तो हम परमेश्वर को बुलाते हैं अब्राहम का पिता Because he changes destinies. क्योंकि वो हमारा जो लक्ष्य है, हमारा जो भविष्य है, वो बदलता है। And I believe he's going to change destinies today as well. आज मैं विश्वास करता हूँ कि आज परमेश्वर हमारा भविष्य, हमारा लक्ष्य बदल देगा। Father, I pray that today people would have destiny changing encounters. मैं प्रार्थना करता हूँ और चाहता हूँ कि लोग आज परमेश्वर के साथ ऐसी मुलाकात करेंगे कि उनके जीवन का लक्ष्य बदल जाएगा भविष्य बदल जाएगा In Jesus name. When we look at Isaac, हम इसहाक के बारे में देखते हैं God of Abraham and Isaac. हम देखते हैं अब्राहम का पिता और इसहाक का पिता I believe it's Genesis 32 if I'm not wrong Yeah, Genesis 32. I think, yeah. उत्पत्ति 32 आयत में हम देखते हैं. I'm not going to read. I'll just explain this because I think I want to read the next one for Jacob. But I'm going to explain this one. Genesis chapter 32. उत्पत्ति की किताब उसका 32वां अध्याय. So you can write this down and read in your own time. Genesis 32 verse 22 to 30. तो 22 से 30 तक हम आप जब भी आपको टाइम मिलेगा तो आप पढ़ो उसको The Isaac one is Genesis 26 verse 12 to 22 So नहीं इसहाक के बारे में उत्पत्ति का अध्याय 26वीं आयत 26वां अध्याय उसमें लिखा है इसहाक के बारे में तो वो आप बाद में पढ़ना The Bible says that God blessed Isaac. यहाँ पे परमेश्वर का वचन कहता है कि परमेश्वर ने इसहाक को आशीष दी.
It says he made him very great. पर वो कहता है कि उसको बहुत बढ़ाया. That even those around him were jealous of him. कि उसके आजू बाजू जो लोग थे वो उसकी ईर्ष्या कर रहे थे. But his increase did not come by the power of men. लेकिन उसकी जो बढ़ती थी तो वो लोगों की वजह से नहीं थी. It came by the power of God. वो परमेश्वर के सामर्थ के साथ थी. It came because God was with him. वो बढ़ गया क्योंकि परमेश्वर का सामर्थ्य उसके साथ था. So when we call him the God of Isaac, जब हम बोलते हैं इसहाक का पिता, you're calling him the God who brings our increase. तो हम बोल रहे हैं कि परमेश्वर जो बढ़ती देने वाला परमेश्वर है. And the name Isaac, which means laughter or rejoicing. और इसहाक नाम का मतलब ही ऐसा है कि खुशी देने वाला. And so when we call him, we're saying that God is the one in whom you will rejoice. तो जब हम इसहाक का पिता इसहाक का परमेश्वर कहते हैं तो हम बोलते हैं कि वो हमें खुश करने वाला खुशी देने वाला परमेश्वर. The Bible says that there were wells that Abraham dug, but they were buried. तो बाइबल में ऐसे लिखा है कि जो जितने कुएं अब्राहम ने खोदे थे तो वो फिर से बंद कर दिए गए थे. But Isaac was the one who dug the wells up. तो इसहाक ने जाके उनको फिर से खोदाया. Isaac was the one who called it Rehoboth. Rehoboth, the spring. तो इसहाक ने वो रहबत लाया. He restored what Abraham lost. जो अब्राहम ने गवाया था वो इसहाक ने फिर से मिलवा दिया. So when we call the God of Isaac, we're calling the God of restoration. तो जब हम इसहाक का परमेश्वर बोलते हैं तो वो फिर से मिला देने वाला परमेश्वर को हम पुकार रहे हैं. The scriptures say we will draw with joy from the wells of salvation. तो परमेश्वर का वचन ऐसा भी करता है कि हम जो खुशियों की उद्धार की जो खुशी है वहां से हम निकालते हैं. So when we look at the wells, it's symbolic of revival. तो जो कुओं का मतलब ऐसा है, कुएं से हम जो पानी निकालते हैं, जैसे उसका मतलब ऐसा है कि revival, संजीवन ला रहे हैं. It's the move of the Holy Spirit in our lives. परमेश्वर की आत्मा का कार्य हमारी जिंदगियों में. So symbolically, prophetically, it's like when we call on the God of Isaac, we're saying the God who can do it again. तो जब हम इसहाक का परमेश्वर पुकारते हैं तो हम उसको बोल रहे हैं कि परमेश्वर आप फिर से वो करने वाले हो. What he did in the days of old, he can do it again. जो पुराने जमाने में उसने परमेश्वर ने किया वो आज फिर वो करेगा, ऐसा हम पुकार रहे हैं. When we look at people like men of God who were in this country, you will be shocked by the amount of men of God who shook this country many years. आप यहाँ के जो पुराने लोग थे उन्होंने जो कार्य किया वो आपने यदि उसके बारे में देखा तो आपको बहुत आश्चर्य होगा कि उन्होंने पूरे देश को हिला दिया था. When we look at John Wesley, the leader of the Methodist Church, जो जॉन वेस्ली करके मेथोडिस्ट चर्च का जो स्थापक है, one day he was preaching. एक बार वो प्रचार कर रहा था. And this lady, she just screamed and jumped and just fell down. तो वो जोर से चिल्ला के एकदम से गिर पड़ी. And people were like talking and saying, is this of God? Is this from God? तो बाकी के लोग देखने लगे कि ये परमेश्वर की ओर से है, परमेश्वर की ओर से है. So John Wesley waited. तो जो जॉन वेस्ली था वो वहां पे खड़े रहे. The doctors were checking the lady. तो जो डॉक्टर है उसको वो देख रहे थे, उसकी ये कर रहे थे उसको. There was nothing wrong with her physically. शारीरिक रीति से उसको कुछ नहीं हुआ था. Then when she finally got up rejoicing and praising God, he was like, praise God, this is from God. और जब वो उठ के फिर से परमेश्वर की आराधना करने लग गई तो सब वो बोलने लगे कि ये परमेश्वर की ओर से है. Sometimes when God moves, we don't know what he's going to do, but what he does it marvelously and spectacularly. कभी कभी परमेश्वर जो भी करता है हमको समझ में नहीं आता है, लेकिन वो बहुत ही अद्भुत कार्य करता है. We look at people like Smith Wigglesworth. हम स्मिथ विगल्सवर्थ के बारे में देखते हैं. This was a strange way, but the way he would move in healings nowadays we would consider very controversial.
जिस तरह से वो चंगाई करता था लोगों की, तो आज आज के ज़माने में शायद हम उसको कहेंगे कि वो बहुत ही मतलब हम उसके उसके ऊपर शक करेंगे. He'd punch people sometimes. वो कभी कभी लोगों को ऐसे मारता था. And instead of them getting hurt more, they get healed. तो उनको ऐसे लगता नहीं था जब वो मारता था तो वो चंगाई पा जाते थे. And when his critics were like, why do you punch people? तो लोग उसको ऐसे बोलते थे कि क्यों तू मारता है? He said, I'm not punching them, I'm punching the devil that's behind what they do. तो वो बोलता था कि मैं उनको नहीं मार रहा है, उनको पीछे जो जो शैतान ने, जो दुरात्मा ने उनको बीमारी लाई है, उसको मैं मार रहा हूं. And miraculously, when he'd punch people, it would work. और वो चमत्कारिक रीति से वो पूरी तरह से चंगाई पा जाते थे. In fact, there's one story where he punched a woman and she punched him back. एक बार उसने एक औरत को मारा तो वो औरत ने भी उसको जोर से मार दिया. And that night the woman was convicted by the Holy Spirit. और उसी रात वो औरत को पवित्र आत्मा ने बहुत जोरों से मतलब उसको बताया. And so the next morning she went to meet Smith Wigglesworth after. तो पवित्र आत्मा ने उसको धमकाया था तो वो दूसरे दिन स्मिथ विगल्सवर्थ को मिलने गई. And she asked for forgiveness. और उसने उससे माफी मांगी. And so Smith Wigglesworth was like, God forgives you. Yeah. और स्मिथ विगल्सवर्थ ने कहा कि परमेश्वर माफी करने वाला परमेश्वर है. And she got healed. और वो पूरी तरह से चंगाई पाई. So yeah, how it's see these are the kind of people that God raised in this nation. इस तरह के लोग परमेश्वर ने इस ये कंट्री में, इस देश में पैदा किए थे. This is why when we call on the God of Isaac, और हम इसहाक का परमेश्वर करके बुला रहे हैं, we're saying the God who worked in John Wesley's days. तो हम बोल रहे हैं कि परमेश्वर जॉन वेस्ली के टाइम में जो आपने काम किया है, He will do it again in our day. वो अभी फिर से वो काम यहाँ पे करेगा. The God who worked in Smith Wigglesworth's days, He will Smith do it again. Smith Wigglesworth के दिनों में परमेश्वर ने जो कार्य किया वो अभी फिर से करेगा. The wells of revival that were dug in this nation, they shall be redug again. Amen. इस देश में जितने भी कुएं संजीवन के कुएं खोदे गए थे वो फिर से खुदाए जाएंगे. This is the God we serve, the God of Isaac. ओ परमेश्वर को हम सेवा, उस परमेश्वर की हम सेवा करते हैं, ओ इसहाक का प्रभु. Last one, we go to the God of Jacob. हम याकूब के परमेश्वर के बारे में देखेंगे. So chapter 32, like. ओ 32वां आया अध्याय. Jacob stole his elder brother's Esau, his birthright, basically. तो जो याकूब था उसने अपने बड़े भाई ईसाव का जो जन्म हक था वो उसने छीना हुआ था. He didn't actually steal it, because it was kind of traded to him though. तो ये मतलब उसने छीना नहीं था, लेकिन उसने ऐसे जैसे व्यवहार किया था. Because one time Esau came back. क्योंकि एक बार जब ईसा घर आया. From and he was hungry. और वो बहुत भूखा था. And he asked Jacob to make him his favorite soup. और उसने देखा कि याकूब ने बहुत अच्छा सूप बनाया है. But Jacob was like, I'm not going to give this to you until you give me your birthright. लेकिन याकूब ने कहा कि मैं तुझे ये नहीं दूंगा. ये मतलब उसने वो दाल बनाई थी मसूर की, तो उसने बोला था कि मैं ये जब तक नहीं दूंगा जब I won't give this to you until you give me your birthright. जब तक आप मेरा आपका जो जन्म पहलौठा का हक है वो जब तक आप मुझे नहीं देते तब तक ये दाल मैं आपको नहीं दूंगा. And so Esau, as smart as he was, he gave his birthright away for soup. तो वो इतना भी हुशार नहीं था ऐसा, उसने वो एक पहलौठे का जो हक था उसको उसने इतना महत्व नहीं दिया. उसको भूख इतनी लगी थी तो उसने वो दे दिया. He didn't value his destiny enough. उसकी जो उसका जो परमेश्वर ने उसको हक दिया था, उसको लक्ष्य था पहलौठे का, पहला पुत्र बनने का, तो उसने उसको ज्यादा महत्व नहीं दिया.
Some of us here, we might be just living the way we were, whatever we want to live. आज हमारे में ऐसे लोग हैं हम जिस तरह से हमें जीना है वैसे हम जी रहे हैं. But there's a destiny on your life. लेकिन आज आपके जिंदगी में एक लक्ष्य परमेश्वर ने रखा है. There's a call of God on your life. परमेश्वर ने आपको बुलाहट दी हुई है. And no matter how far you go, God's gonna keep trying to pull you back. आप कितने परमेश्वर से दूर क्यों ना गए हो, परमेश्वर आपको बुलाते रहेगा. Because you weren't bought with fleeting things like silver and gold. आपने आपको सोने और चांदी से खरीदा गया नहीं है. But you were bought with the precious blood of Jesus Christ. लेकिन आपको प्रभु यीशु के लहू से खरीदा गया है. And the Bible says that blood speaks louder than the blood of Abel. तो वो जो प्रभु यीशु का लहू है वो जोर से पुकारता है वो एबल के लहू से भी ज्यादा. You know that means? That means the blood of Jesus speaks louder than any sin, no matter how wicked it is. तो इसका मतलब ऐसा है कि प्रभु यीशु का लहू है हमारे कितने भी गंदे पापों से भी ऊंचा है. So no matter how much you fall, कितना भी आप गिरे क्यों ना हो, God's blood is speaking for you. यीशु का जो लहू है आपके लिए बोलता है. And it's drawing you back to him. और वो आपको फिर से आपके परमेश्वर के पास लेके आता है. And some of you, God is calling you back even today. और आज बहुत सारे आपके आप में से बहुत सारे लोगों को परमेश्वर उसके पास फिर से लेके आने वाला है. I prophesy by the Spirit of God, the call of God is being reignited on your life. आपके जिंदगी में जो परमेश्वर की बुलाहट है उसको फिर से आग लगने वाली है. और अब थैंक यू जीसस. सो वन टाइम सो जेकब गॉट द बर्थ राइट, ही आल्सो गॉट या. तो जो याकूब था उसने वो पहलौठे का हक छीन लिया था. ही आल्सो गॉट द एनॉइंटिंग ऑफ आइज़ाक, द मेंटल ऑफ आइज़ाक बेसिकली. He got the blessing of Isaac. Yeah. Esau ne Isaac se aashish li. And he ran away basically. Aur wo bhag gaya, matlab Yaakov actually. Esau didn't have any blessing. To Yaakov ko koi bhi Esau ko koi bhi aashish nahi mili. In fact, Esau even asked Isaac, do you have any blessing left for me? And Isaac was like, no, I have nothing left. To Esau actually उसके पिता को इसाक को बोल रहा था कि मेरे लिए आपके पास कुछ भी आशीष नहीं बची है क्या? तो बोलता है कि नहीं, मेरे पास कुछ आशीष बची नहीं है. But it's okay, he got soup, so. तो उसको सिर्फ वो दाल ही चाहिए थी. Alright, this is not the first time that someone traded their food for their destiny. ये पहली बार ऐसा नहीं हुआ है कि खाने के लिए किसी ने व्यवहार किया है. You remember Adam and Eve. आदम और हवा ने भी वही किया था. It's just food for thought. सिर्फ खाना ही बहुत खाना ही बहुत चीज होती है. Okay, so he runs away and now Jacob finds out, oh no, Esau is coming. He's coming back after many years. तो जब याकूब भाग गया था उसका जो ईसा का आशीष लेके वो भाग गया था, फिर बाद में बहुत सालों के बाद वो वापस आ रहा था. Now God increased Jacob mightily. तो याकूब को परमेश्वर ने बहुत बढ़ाया था. But he thought Esau was coming to kill him. और लेकिन उसने देखा कि वो ईसाव है, वो उसको मारने के लिए आएगा. So if you could read from what he does when he hears that Esau is coming after him. तो उसने क्या किया आप देखो, बहुत सालों के बाद जब वो वापस आया तो. So if you could read Genesis chapter 32. From 22 to 30. तो हम पढ़ेंगे उत्पत्ति की किताब उसका 32वां अध्याय और 22 से 30वीं आयत तक. उसी रात वह उठा और अपनी दोनों स्त्रियों और दोनों दासियों और 11 लड़कों को संग लेकर घाट से यब्बोक नदी के पार उतर गया. उसने उन्हें उस नदी के पार उतार दिया, वरन अपना सब कुछ पार उतार दिया और याकूब आप अकेला रह गया. तब कोई पुरुष आकर पौ फटने तक उससे मलयुद्ध करता रहा. जब उसने देखा कि मैं याकूब पर प्रबल नहीं होता, तब उसकी जांघ की नस को छुआ और याकूब की जांघ की नस उससे मलयुद्ध करते ही करते चढ़ गई.
तब उसने कहा, मुझे जाने दे क्योंकि भोर होने वाला है। याकूब ने कहा, जब तक तू मुझे आशीर्वाद न दे तब तक मैं तुझे जाने न दूंगा। और उसने याकूब से पूछा, तेरा नाम क्या है? उसने कहा, याकूब। उसने कहा, तेरा नाम अब याकूब नहीं परंतु इज़राइल होगा, क्योंकि तू परमेश्वर से और मनुष्य से भी युद्ध करके प्रबल हुआ है। याकूब ने कहा, मैं विनती करता हूँ, मुझे अपना नाम बता। उसने कहा, तू मेरा नाम क्यों पूछता है? तब उसने उसको वही आशीर्वाद दिया। तब याकूब ने यह कहकर उस स्थान का नाम पनीएल रखा, परमेश्वर को आमने सामने देखने पर भी मेरा प्राण बच गया है। Amen, amen. Amen. So, I'm a bit conscious of time, so I'm going to try and speak as much as I can on this. Jacob was left alone. जो याकूब था वो अकेला रह गया था। He sent his wives away, his women servants, his sons. He sent everyone away. उसके जो दोनों पत्नियां थी, दासियां थी, उसके बच्चे थे, उनको सबको उसने भेज दिया था। And he was alone with God. और वो अकेला परमेश्वर के साथ था। Sometimes it takes being separated for God to identify your destiny in you. सब कभी कभी जरूरत होती है कि हमें अलग होके परमेश्वर के साथ समय बिताए, क्योंकि हमें उससे हमारी पहचान होती है, हमारे लक्ष्य की पहचान मिलती है। It's in being separated in the place of prayer. जो जब हम अलग होके प्रार्थना में बैठते हैं, where we encounter with God, और जब परमेश्वर से आमने सामने मुलाकात होती है, and our destiny is changed. और हमारे जो हमारा जो लक्ष्य है, हमारा भविष्य बदल जाता है। Now this is very interesting. Jacob encountered a man. ये जो याकूब था वो एक व्यक्ति से उसकी उसका सामना हुआ। And he wrestled with him all night. और उसने उसके साथ युद्ध किया पूरी रात। He said, I will not let you go until you bless me. याकूब उससे कह रहा था कि मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं जब तक तू मुझे आशीष न दे। When was the last time we were in a mode of prayer and saying, God, I need you to change my life? कब आपने आखिरी बार ऐसा कहा है कि परमेश्वर मैं आपको छोड़ूंगा नहीं जब तक आप मुझे आशीष न दे? God, I need you to touch my life. I don't want to leave until something changes. मैं चाहता हूँ कि आप मुझे स्पर्श कीजिए, मुझे छुइए मेरी जिंदगी को बदलने के लिए। And when this mysterious man blessed Jacob, he changed his name. ये जो व्यक्ति था जिसका नाम का पता नहीं था, उस व्यक्ति ने याकूब को आशीष दी, उसका नाम बदल दिया। Jacob meant surplanter, someone who overtakes. तो याकूब का मतलब है, याकूब नाम का मतलब ऐसा है कि जो छीनता है दूसरे से। Almost like a deceiver. या जो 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 फसाता है, धोखा देता है। Basically what he did to Esau, that's all. Okay. But now Israel means, see, scholars sometimes argue what Israel even means. तो इज़राइल का मतलब क्या है हम देखेंगे, लेकिन बहुत सारे जो स्कॉलर होते हैं, जो बाइबल की पढ़ाई करने वाले लोग हैं, वो उनमें वाद होता है कि इज़राइल का सही मतलब क्या है। But here we see God says, "You shall be called Israel because you have power over, you have prevailed." यहाँ पे परमेश्वर का वचन कहता है कि इज़राइल का मतलब है कि तू प्रबल होने वाला। And then Jacob said that he called that place Peniel. और याकूब ने उस जगह का नाम पनीएल रखा। Which means face of God. जिसका मतलब है कि परमेश्वर का मुख। He had an encounter with God. क्योंकि उसका परमेश्वर के साथ आमना सामना हुआ था। We could all just stand. हम सब लोग खड़े हो जाएंगे। Back in 2018, 2018 I was in a conference. एक conference में मैं था। And there was a preacher by the name of evangelist Nathan Morris. एक preacher थे, प्रचारक थे, Nathan Morris.
See, I had given my life to God, but I hadn't given Him completely. मैंने परमेश्वर को मेरा मेरी जिंदगी दी हुई थी लेकिन पूरी तरह से मेरा समर्पण नहीं किया था। I had one foot in the world and one foot in the kingdom. मेरा एक पैर परमेश्वर के राज्य में था और एक पैर दुनिया में था। But I'm telling you that does not work. लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ऐसी जिंदगी चलती नहीं है। Jesus plus something equals nothing, but Jesus plus nothing equals everything. यदि यीशु और कुछ ऐसा है तो कुछ नहीं मिलता है लेकिन यीशु और कुछ भी नहीं तो सब कुछ मिलता है। And I was desperate to have an encounter with God. और मैं एक बहुत ही भूखा था परमेश्वर के साथ मेरी मुलाकात होने के लिए। And when I was there in the conference, it was the last day, and the man of God he called me forward. तो उस कॉन्फ्रेंस का आखिरी दिन था और जो परमेश्वर के सेवक ने मुझे सामने बुलाया। And when he prayed for me, और उन्होंने मेरे लिए प्रार्थना की। I felt nothing. I didn't feel any मैंने, power मैंने, any... मैंने कुछ भी ऐसे अनुभव नहीं किया। But I told God, लेकिन मैंने परमेश्वर से कहा, I'm not leaving until you touch me. मैं आपको नहीं छोड़ूंगा जब तक आप मुझे स्पर्श ना करोगे। I'm not leaving until I have an encounter with you. जब तक आपसे मेरी मुलाकात नहीं होगी तब तक मैं आपको नहीं छोड़ूंगा। And the glory of God came upon me. और परमेश्वर की महिमा मेरे ऊपर आ गई। And the power of God changed everything. और परमेश्वर के सामर्थ्य ने सब कुछ बदल डाला। I even felt winds go past me. और मैंने ऐसा भी अनुभव किया कि बहुत ऐसी हवा अपवित्र आत्मा की चल रही मेरे पास। It was like the holy of holies. The angels were there. परमेश्वर के पवित्र दूत वहाँ पे थे। And in that encounter, I received a fire. उस परमेश्वर की मुलाकात में मैंने परमेश्वर के अग्नि को स्वीकारा। And it kept burning in me. और वो मेरे अंदर जलती रही। That fire did not burn out. वो जो परमेश्वर का अग्नि मेरे अंदर है वो बुझा नहीं है। Just gonna understand that God is about to encounter many of you. मैं देख रहा हूँ कि परमेश्वर आप में से बहुतों को आज मुलाकात करने वाला है। He is the God of Abraham. वो अब्राहम का परमेश्वर है। The God who changes destinies. जो आपका जो लक्ष्य है उसको बताने वाला। He is the God of Isaac. वो इसहाक का परमेश्वर है। The God who brings back your joy and who revives you. जो आपके अंदर खुशियों को लाने वाला और आपका आपके अंदर संजीवन लाने वाला। He is the God who can do what He did in the past. He can do it again. जो परमेश्वर जिसने पुराने दिनों में किया वो फिर से आपके जिंदगी में करेगा। There was a man by the name of Saint Patrick. एक व्यक्ति था सेंट पैट्रिक नाम का। He went to Ireland. वो आयरलैंड में गया। The whole place was pagan. There was no Christian believers like proper. वहाँ पे कोई भी विश्वासी लोग नहीं थे। But when he turned the whole nation around. लेकिन वो वहाँ पे गया और पूरे देश को उसने बदल डाला। And what he carried was he was a man of prayer. वो ऐसा व्यक्ति था, वो प्रार्थना करने वाला व्यक्ति था। He had prayers like Christ before me, Christ behind me, Christ on my left, Christ on my right. तो ऐसा व्यक्ति था कि वो प्रभु यीशु मेरे सामने है, मेरे आजू बाजू में है, मेरे ऊपर है। The same God that used Saint Patrick can use you. जो जिस परमेश्वर ने सेंट पैट्रिक को इस्तेमाल किया वही परमेश्वर आपको इस्तेमाल करेगा। The same God used Saint Patrick can use this church. जिस परमेश्वर ने सेंट पैट्रिक को यूज किया वही परमेश्वर इस चर्च को यूज करेगा। It's the God of Isaac. He restores wells. जो इसहाक का प्रभु जो कुओं को फिर से भर देता है। And finally, he is the God of Jacob. और वो अब याकूब का परमेश्वर। The God who, when you keep your hope in Him, He will not let you down. जो परमेश्वर जिसके ऊपर आपने आशा रखी है,
वो आपको कभी भी अपयशी नहीं होने देगा. And now in the New Testament he has given us a name above every name. और अभी नए करार में उसने सभी नामों से ऊंचा नाम दिया है. He has given us the name of Jesus. उसने यीशु का नाम हमें दिया है. That at the name of Jesus. यीशु का नाम. He restores destinies. वो हमारा जो लक्ष्य है उसको फिर से स्थापित करता है. At the name of Jesus. यीशु के नाम में. He brings revival to our homes and our churches. वो हमारे जिंदगियों में, हमारे परिवारों में, हमारे चर्च में संजीवन लाता है. At the name of Jesus, your hope will not be cut short. यीशु के नाम में आपकी आशा निराशा में नहीं बदलेगी. Because at that name, every knee shall bow. उसके नाम में, यीशु के नाम में हर घुटना टेकेगा. Every tongue shall confess. हर जीवा कबूल करेगी. In about a moment, we're going to pray. हम कुछ क्षणों में प्रार्थना करेंगे. And we're going to magnify and lift the name of Jesus. हम प्रभु यीशु का नाम ऊंचा करेंगे. And as we lift the name of Jesus. और हम यीशु के नाम में विश्वास. Every other name shall bow. और हर नाम यीशु के नाम के सामने घुटने टिकेगा. Every demon shall bow. Every जो जितना भी दुरात्म है वो यीशु के नाम में घुटने टेकेगा. Every sickness shall bow. Every जो भी जितने भी बीमारियां है वो घुटने टेकेगी. Every obstacle, every need, it shall bow. सभी घुटने, सभी जितने भी कठिनाइयां है वो यीशु के नाम में घुटने टेकेगी. In the name of यीशु के नाम में. राता बाबा से. Begin to pray the God of Abraham, Isaac and Jacob. प्रार्थना करते रहिए. हमारे जिंदगी में परमेश्वर कार्य करेगा. His name is Jesus. यीशु का नाम. बा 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 Call on his name. Call on his name. Something is shifting. Majata bara da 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 da. Zokoto ra ba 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 ba. Pray, something is shifting. Garabasata rababababaye. Jekete rebebe, zekete rebebebebebende. Rekete riabazata brandu. Zakata rabahasoto rabababababa. Pray after me in the name of Jesus. यीशु के नाम में आप प्रार्थना करिए. उनके साथ प्रार्थना कीजिए. In the name of Jesus. यीशु के नाम में. Every obstacle. जितने भी कठिनाइयां हैं. Every need. जितनी भी जरूरतें हैं. In my life. मेरी जिंदगी में प्रार्थना कीजिए. साथ प्रार्थना कीजिए. पीछे प्रार्थना कीजिए. Name your need before God. Name your need. Give him your need. Tell him your needs. आपकी जो भी जरूरत है परमेश्वर को बताइए. Tell him your needs. आपकी जो जरूरत है वो बताइए परमेश्वर को. And say in the name of Jesus. यीशु के नाम में. May my need be met. मेरी जरूरत पूरी होगी. May my healing come. मेरी चंगाई आएगी. May whatever I need, may it come now. जो भी मुझे जरूरत है वो अभी मिलेगी. आप प्रार्थना कीजिए. I want you to pray a prayer of faith. आप विश्वास के साथ प्रार्थना कीजिए. Pray that in this next week, in this very next week, there will be a shift. आप अगले हफ्ते में एक पूरी तरह से बदलाव आएगा. ऐसा प्रार्थना कीजिए. Begin to pray 7 days of miraculous change. 7 दिनों में एक चमत्कारिक रीति से बदलाव. Yes, हम प्रार्थना yes, करेंगे yes. विश्वास के साथ. 7 days of miracles in the name of Jesus. 7 दिनों का जो बदलाव विश्वास के साथ Take back what the enemy stole from you. Take it back by the name of Jesus. अभी स्वीकार कीजिए यीशु के नाम में. जो भी आपकी जरूरत है उसको मांगिए परमेश्वर के सामने. उसको बोलिए. Jata parra da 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 da
Let the fire on my altar. Rakasoto rabababababadiaza. Mezata barada la bahashata rabababababaya. The power of God is here. The power of God is here. Le barada la bahasoto ramamama hekete riada la bahaso. Ratabajekete rekete le bahaso. Father, in the name of Jesus, let there be a move of your Holy Spirit. Le barata zakata marahanda zohotosh. Randa bahasoto ramamama. Rabro rabazata barede kete kele bahasoto. Shatamanos.